ओके तो दोस्तों, आज अपन अपने इस न्यू लैपटॉप एसर का कीबोर्ड चेक करते हैं कि कीबोर्ड की कितनी लाइट है। आप लोगों के बहुत कमेंट आ रहे थे कि इसकी बैकलिट कीबोर्ड की लाइट का वो बताओ। तो ये इसकी एक फर्स्ट लेवल है लाइट का, सही है, विजिबल है। और एक और लेवल हाई है। हाँ, ये हाई लेवल है, पूरा सही है, विजिबल है, काम चलाऊ है, बढ़िया है। और बाकी भी सब बढ़िया है। पब्लिक एंड प्राइवेट नेटवर्क नो नो बाकी सब बढ़िया है। और यही था अपना लैपटॉप। और आपको क्या जानना है इस लैपटॉप के बारे में कमेंट करिए, मैं आपको बता दूंगा। ये अपनी स्पेसिफिकेशन देख लीजिए एक बार। ये अपना है, ये देखिए, ये अपना लैपटॉप रहा। i5 12 Gen 12450 16 GB रैम है। और क्या जानना है आपको इस लैपटॉप के बारे में कमेंट करिए।